حاكم حافظ شهيد عادل حكيم نور حجة برهان عبادي مؤمن مطيع مذكر واعظ آمين صادق مصدق ناطق صاحب مكي مدني عربي تهامي حجازي نظاري قريشي مزري أمي عزيز حريص رؤوف رحيم غني آمر ناهي شكور قريب منيب اور مبلغ كهار. سمين محترم آپ دیکھیں گھنساری سرکار دیئے فاطمہ کے بیٹے فرماتے ہیں سمجھا رہی ہے فاطمہ کے بیٹے فرماتے ہیں امام شرازی رحمت اللہ علیہ نے حضرت عبداللہ بن عباس سے نقل کیا ہے کہ حضور پاک نے جب بار بار اللہ سے کہا میری امت تو اللہ پاک نے فرمایا محبوبہ یہ جو بار بار کہہ رہا ہے میری امت یہ لے پکڑ امت تیرے حوالے. کچھ سمجھ آئی ہے میرے بھائی اور بہنوں؟ اللہ فرماتے ہیں یہ لے پکڑ امت تو جانے تیری امت جانے. تو حضور نے فرمایا نہ, اللہ کے سامنے کوئی نہ کر کے تو دکھائے تو اس کا منہ توڑ دیا جائے. اللہ کے سامنے کوئی نہ کر کے تو دکھائے تو اس کا منہ توڑ دیا جائے. اللہ نے فرمایا 50 نمازیں, حضور پاک نے فرمایا نہیں زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا تم رسول ہو تم نبی ہو یہ پکڑو اور جاؤ, تمہارا کیا کام ہے زیادہ کروانا یا کم کروانا. اللہ میں ہوں, میں نے ان سب کو پیدا کیا ہے, میں نے ان کے بعد وہ جسم میں اتنی طاقت رکھی ہے کہ 50 پڑھ سکتی ہے. نہ اللہ نے فرمایا محبوبہ پھر کتنی, فرمایا تھوڑی کم. اللہ تعالیٰ نے تھوڑی کم کر دی. محبوب پھر واپس کیوں لے گئے؟ اللہ پوچھتے ہیں اب کیا ہوا حضور؟ محبوب فرماتے ہیں تھوڑی اور کم کر دیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا چلو اور کم کر دیتے ہیں. حضور پھر واپس چلے گئے, پھر چلے گئے. جب پانچ رہ گئی نا سرکار واپس نہیں گئے. جب پانچ رہ گئی سرکار چھٹے آسمان پر آئے تو موسیٰ پاک نے کہا یا رسول اللہ ایک بار پھر جاؤ نا, پانچ بھی نہیں پڑھیں گے. تو میرے سرکار فرماتے ہیں مجھ سے زیادہ موسیٰ پاک آپ نہیں جانتے, میں واپس چلا گیا نا رہیں گی پانچ بھی نہیں. جب پانچ رہ گئی نا سرکار واپس نہیں گئے تو تھوڑا آگے چلے سرکار. ابھی رب نے یہ نہیں کہا محبوب پھر واپس نہ آنا. کچھ سمجھ آئی ہے؟ اے ملا نہیں کئی کار دے, اے شیوے نہ جانن یار دے, نہ لمبے پینڈے پا ملنا, بس یار دی گل سنا ملنا. اللہ نے یہ نہیں فرمایا محبوبہ پھر نہ آنا, فرمایا محبوبہ کوئی بھی نہیں, ایک تو ہے اور ایک میں ہوں, جب دل چاہے آ اور جب دل چاہے جا. اور سمینہ محترم وہاں پر جبرائیل بھی نہیں جا سکتا, جہاں پر میرے سرکار آتے بھی ہیں جاتے بھی ہیں. ابھی پانچ پکی نہیں ہوئی. توجہ فرمائے, جب پانچ رہ گئی نا سرکار واپس نہیں گئے تو موسیٰ پاک نے کہا یا رسول اللہ ایک بار پھر جاؤ نا,
तो मेरे सरकार फरमाती है नहीं, अब अल्लाह पाक से हया आती है, अब नहीं जाऊंगा। जब मेरे सरकार ने ये कहा ना, पीछे से आवाज आई। कहां से आवाज आई? ला मकाम से आवाज आई, महबूबा अब यहाँ पर जिब्राइल नहीं है। पीछे से आवाज आई, ला मकाम से आवाज आई, महबूबा फिर आने का प्रोग्राम नहीं है, तो पांच वक्त कर दे। कुछ समझ आई है? पीछे से आवाज आई, ला मकाम से आवाज आई, महबूबा फिर ऑन द प्रोग्राम नहीं, ते पांच पक्तियां कर देंगे। कुछ समझ आई है? फरमाया महबूबा आओ तो पांच भी छड़ दे यहाँ, फरमाया महबूबा आओ तो पांच भी छड़ दे यहाँ। ओ महबूब गल नमाजा दीते नहीं ना, गल सारी सरकार दी है। ए मैं नहीं कहता, ए गल ले परवरदिगार दी, के गल सारी सरकार दी। ए गल ले रब्बे गफार दी, के गल सारी सरकार दी। तो समीना महतरम, आप अपने दिल में और अपने बच्चों के दिल में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा कर ले। आप देखें, हमने इस दुनिया में नहीं रहना। समझ आ रही है? समीना महतरम, हजूर पाक ना होते तो ये दुनिया भी ना होती। समीना महतरम, खुदा की कसम, सारे जहां के मौलवियों को इकट्ठा करें, उनसे यह मसला पूछें, जब नमाज काम ना आएगी तो फिर क्या होगा, जब रोजा काम ना आएगा तो फिर क्या होगा, जब हज काम ना आएगा तो फिर क्या होगा, जब कुरान काम ना आएगा तो फिर क्या होगा। मेरे भाई और बुजुर्गो, मैं ये नहीं कहता कि नमाज काम नहीं आएगी, मैं ये भी नहीं कहता कि रोजा काम नहीं आएगा, मैं ये भी नहीं कहता कि हज काम नहीं आएगा, लेकिन मैं हाथ जोड़कर इस पूरी उम्मत के मुसलमानों से पूछता हूँ, जब कोई काम ना आएगा तो फिर बताना कौन काम आएगा। मान लिया कि नमाज काम आएगी, मान लिया कि रोजा काम आएगा, मान लिया कि हज काम आएगा, लेकिन अब ये भी तो मानना कई नमाजी जहन्नम में जाएंगे, ये भी तो मानना कई रोजादार जहन्नम में जाएंगे। फवैलुल्लिल मुसल्लीन कुरान में मौजूद है, तो फिर बताना जब नमाज रुक जाए, जब हज रुक जाए, जब जकात रुक जाए, तो फिर बताना कौन काम आएगा। मेरी दीवानगी पे हंसने वाले, जब कोई काम ना आएगा तो प्यारे आका करीम सर को झुका देंगे, जब कोई काम ना आएगा तो मेरे मुस्तफा सर को झुका देंगे और रब्बे जुल जलाल से फरमाएंगे, खुदाया ये मेरे हैं, और आवाज आएगी चल मेरे महबूब जहन्नम के लिए और बथेरे हैं। समझ आ रही है? समीना महतरम, तो आप देखें, हम सब हजूर पाक के गुलाम हैं, सरकार के नौकर हैं। गुलामी क्या चीज है, सुनिए, तवज्जो फरमाएं। गुलामी क्या चीज है, सुनिए। ज़ैद बिन हारसा बिकते बिकाते नबी पाक के पास पहुंचे, ज़ैद बिन हारसा बिकते बिकाते नबी पाक के पास पहुंचे। वालदैन को पता चला कि हमारा बेटा नबी पाक के पास है, वालदैन आए और कहने लगे, हमने सुना है कि हमारा बेटा आपके पास है, और हमने ये भी सुना है कि आप बड़े मेहरबान हैं। समझ आ रही है? आपने जिन पैसों से हमारा बेटा लिया है, वो पैसे ले ले, बेटा वापस कर दे। प्यारे आका मुस्कुराए,
मुस्कुराकर फरमाया, ज़ैद जी या रसूल अल्लाह, इन्हें जानते हो? फरमाया जी चचा है, बाप है, रिश्तेदार है। तो हजूर ने फरमाया, जाना चाहती हो तो जाओ, कोई पैसा नहीं लेता। ज़ैद कहता है, या रसूल अल्लाह नहीं जाऊंगा, या रसूल अल्लाह नहीं जाऊंगा। बाप कहता है, चचा कहता है, बेटा तुझे क्या हो गया, वो तुझे कह रहे हैं तू जा सकता है और तू कह रहा है मैं नहीं जाता। ज़ैद, वहां तेरा घर है, यहाँ तेरा घर नहीं, वहां तेरे रिश्तेदार हैं, यहाँ तेरे रिश्तेदार नहीं, वहां तेरा शहर है, यहाँ तेरा शहर नहीं, वहां तेरा बाप है, यहाँ तेरा बाप नहीं। ज़ैद, सबसे बड़ी बात, वहां तू आजाद है, यहाँ तू गुलाम है। ज़ैद तड़प कर कहता है, बाप तुझे पहचान लिया, चचा तुझे पहचान लिया, माँ को जाके सलाम देना, जाना चाहते हो तो जाओ, ज़ैद वापस नहीं जाएगा। ज़ैद को जो सुकून मोहम्मद की गुलामी में मिला है, तेरे घर की आजादी में नहीं मिला। समझ आ रही है? पंजाबी सुनो, ये मेरे बाबा की रिक्वेस्ट है कि पंजाबी सुनाओ। तो आपने तवज्जो करनी है। फलक खूब सूरत सजाया न हुंदा, किसे शहदावी एथे साया न हुंदा, न ए अर्श कुर्सी न चन तारे, शब रोज दे ए न हुंदे नजारे, न जिन्ना बशरते न कोई परिंदा, हयाती ममाती न मोया न जिंदा, न उरा न किसे न आदम न हव्वा, न याकूब यूनस न यूसुफ लखा, न तख्ता न ताजा दे सुल्तान हुंदे, न मुहल्ला दे वाली न दरबार हुंदे, न मिलदी किसे नु कदे जिंदगानी, हवाए न हुंदी न हुंदा ए पानी, ना अर्शो फरिश्ते ना काकी ना नूरी, समाने ते कुछ भी ना हुंदा जहूरी, किसे चीज दा एते साया ना हुंदा, जरा परे मोहम्मद बनाया ना। असि उस आका दी विलादत ते काइन हां, समझ आ रही है? असि उस आका दी विलादत ते काइन हां, कदी उठदी सी कदी बैंदी सी और डिगदी पैंदी रहंदी सी, कदी उठदी सी कदी बैंदी सी और डिगदी पैंदी रहंदी सी, ओनु कोई ना नाल बैठांदा सी, ओनु कोई ना नाल रलांदा सी, ओदी लंगदी किवें दिहाड़ी सी, जदी राची सब तो माड़ी सी, उस डाची दी जड़ी माई सी, ओदा नाम हलीमा दाई सी, आखिर विच मक्के आई सी, पीछे आके ओ पछताई सी, हर बुबा उस खड़काया सी, ओनु खैर किसे ना पाया सी, हर दर्दी बनी सवाली सी, ओदी झोली फिर भी खाली सी, जदों सारी उपासियों रह गई है, सरकार दे बूवे बह गई है, आखिर ओ बुआ मलिया है, चित्तों खाली ना कोई मुड़िया है, रहमत दा झूला जलिया है, सरकार दा बुआ खुलिया है, एक औरत बाहर आई है, दाइवल जाती पाई है, ओनो बाहों नक उठाया है, और डिगी पे सी बुए थे, और डिगी पे सी बुए थे, एक औरत बाहर आई है, दाइवल जाती पाई है, ओनू बाहों नक उठाया है, पहले सीने नाल लगाया है, आ आ तेनु नाल लजावा मैं, एक नूरी मुख बकावा मैं, साढ़े बेड़े ओ चंटड़िया है, जेदा चन ने भी कलमा पढ़िया है, जेड़ी नाल हलीमा दाई है, जदो नजर सोने वल पाई है, दिल फड़ के अपना बह गई है, सरकार नु तकदीर आज जा गया बख्त हरी मादा, मिलिया लजबाल यती मादा, पई लोरी आप सुना दी है, नाले सदके बारी जान दी है, तेनु साथ दिया जो दाइया ने, चल कोल हलीमा आईया ने, सब पुछन तो बाहर आंदी नहीं, सानू शकल वो खांदी नहीं, कि तो खांदी है कि तो पींदी है, बोली है हलीमा दाइया नो, खरियत पुछन आईया नो, ना मैं बाहर आंदी हां, ना तू आनू शकल वो खांदी हां, ना खांदी हां ना पींदी हां,
चांदी नहीं किसे भी पासे मैं, चांदी नहीं किसे भी पासे मैं, बस वेड़े विच कुंभ लेंदी हां जदो मेनू भुख लग जांदी है सरकार तमू चुम लेंदी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।